फूल फल पर्वत पर एक चमकते हुए पत्थर से सन वुकोंग का जन्म हुआ। वो कोई साधारण बंदर नहीं था। वो बादलों पर सवारी कर सकता था, सेना बुला सकता था और जादुई छड़ी रुई जिंगू बैंक का उपयोग कर सकता था। वो इतना शक्तिशाली हो गया कि उसने स्वर्ग पर भी धावा बोल दिया और खुद को स्वर्ग के बराबर महान संत कहलाया। देवताओं ने अपनी सेनाएं भेजी, लेकिन वुकोंग ने उन सभी को हरा दिया। अंत में बुद्ध ने उसे चुनौती दी और केवल एक हथेली से उसे 5 तत्वों के पर्वत के नीचे फंसा दिया। इस तरह पश्चिम की ओर यात्रा की महान गाथा शुरू हुई।